हेलो दोस्तों, मेरा नाम कुंदन और आप देख रहे हैं प्यारा सा चैनल बिहार वाला आरबीएस इंस्टीट्यूट। तो इस वीडियो में हम आप लोग को बताने वाले हैं कॉफ के बारे में। ठीक है, खांसी के बारे में बताने वाले हैं। खांसी कितना प्रकार का होता है, सूखा खांसी, गीला खांसी, इस सब के बारे में बताने वाले हैं। इस सब का ट्रीटमेंट बताने वाले हैं। इसमें कौन कौन सा मेडिसिन चलेगा, कौन कौन सा दवा चलेगा, वो सब आपको बताने वाले हैं। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। आइए शुरू करते हैं। कॉफ, ये कॉफ क्या होता है? कॉफ जो होता है ना, ये प्रोडक्टिव क्या होता है, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। ठीक है, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। तो यहाँ लिखते हैं हम प्रोटेक्टिव क्या होता है, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है, प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है। ओके, कफ जो होता है प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स होता है, जो इंटेंडेड टू रिमूव क्या होता है, intended to remove irritants and accumulated secretion from respiratory पैसेज। रेस्पिरेटरी, देखिए जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है ना, रेस्पिरेटरी पैसेज, वहां से सिक्रेशन होता है। ठीक है, कुछ कॉफ का सिक्रेशन होता है और इक्यूमुलेट हो जाता है। वहां पे क्या होता है, कॉफ इक्यूमुलेट हो जाता है, कॉफ भर जाता है। कहाँ पे, रेस्पिरेटरी पैसेज से, जहां से सिक्रेट होता है। तो कहाँ पे भर जाता है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, जिसके कारण इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन होने के कारण क्या होता है, खांसी होने लगता है। खांसी कितने प्रकार का होता है देखते हैं। खांसी आपका जो होता है 2 प्रकार का होता है। एक प्रोडक्टिव एंड नॉन प्रोडक्टिव। ठीक है, ये दोनों के बारे में जानेंगे। देखिए प्रोडक्टिव क्या होता है, तो यहां देखेंगे लोग, जो प्रोडक्टिव कॉफ में भी 2 टाइप्स। कॉफ जो होता है में भी 2 टाइप्स होता है। एक होता है प्रोडक्टिव, ठीक है, प्रोडक्टिव होता है। एक जिसको हम क्या बोलते हैं, गीला खांसी बोलते हैं। एक नॉन प्रोडक्टिव होता है। क्या होता है, नॉन प्रोडक्टिव, जिसको हम लोग ड्राई कॉफ भी बोलते हैं। ड्राई कॉफ, सूखा खांसी। ठीक है, एक प्रोडक्टिव कफ होता है, एक नॉन प्रोडक्टिव कफ होता है, और इसको हम क्या बोलते हैं, ड्राई कफ भी बोलते हैं। ओके, जो ड्राई कफ बोलते हैं। और जो होता है ना, यहाँ पे आपको देखिए, जो प्रोडक्टिव कफ होता है इसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है। इसमें ट्रीटमेंट के लिए हम क्या करेंगे, ट्रीटमेंट के लिए इंक्लूड रहता है, इसमें इंक्लूड एंटीबायोटिक्स। क्या, एंटीबायोटिक्स देंगे इसमें, एंटीबायोटिक्स। और क्या देंगे, एंटीबायोटिक्स किसके लिए देंगे, जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट होता है उसमें क्या होता है, इन्फेक्शन हो जाता है। इन्फेक्शन के लिए क्या देंगे, एंटीबायोटिक देंगे। फॉर इन्फेक्शन के लिए देते हैं। ठीक है, जो गीला खांसी होता है, इसलिए इसमें क्या देंगे, एक्सपेक्टोरेंट्स देंगे। एक्सपेक्टोरेंट्स क्या करेगा, जो आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जो भी कफ होगा इसको एक्सप्रेस करके, मतलब ठीक है, निकालेगा और म्यूकोलाइटिक निकालेगा। ठीक है, क्या करेगा, सप्रेशन इज हार्मफुल होगा। इसमें सप्रेशन नहीं देंगे। जितना भी सप्रेस ड्रग होगा वो नहीं देंगे इसमें।
हार्मफुल होगा। ठीक है, ठीक है। एज इट may lead to infection, as it may lead to infection। अगर इसमें सप्रेशन वाला ड्रग देंगे तो क्या करेगा, इन्फेक्शन को करा देगा। ठीक है, और इसमें नॉन प्रोडक्टिव जो कफ है, नॉन प्रोडक्टिव, इसमें हम देंगे, क्या देंगे, ट्रीटमेंट के लिए देंगे। ट्रीटमेंट इंक्लूड सप्रेसेंट, सप्रेसेंट देंगे। जो भी कफ, ड्राई कफ में क्या देते हैं, सप्रेसेंट देंगे, जो क्या करेगा, सप्रेस करके निकालेगा। और तो आइए हम लोग ड्रग के बारे में देखते हैं। लोग ड्रग क्या यूज करते हैं इसमें। ड्रग जो ड्रग होता है ना, ड्रग फॉर कफ। कौन सा ड्रग यूज करेंगे कफ में। ठीक है, देखिए जो सप्रेसेंट होता है ना, सप्रेसेंट, उसमें हम एंटीटॉसिव यूज करते हैं। एंटीटॉसिव, ओके, एंटीटॉसिव जो कफ को क्या करेगा, कफ सेंटर को सप्रेस करेगा, कफ सेंटर को सप्रेस करेगा। कफ सेंटर को क्या करेगा, सप्रेस करेगा। इसमें क्या क्या ड्रग्स देते हैं, देखिए ओपिएट्स देते हैं। ओपिएट्स में आपका आ जाता है कोडीन, ठीक है, और फोल्कोडीन। कोडीन आ जाएगा, और क्या आएगा, फोल्कोडीन आएगा। और क्या देते हैं इसमें, नॉन ओपिएट्स देते हैं। नॉन ओपिएट्स, ठीक है, नॉन ओपिएट्स देते हैं। नॉन ओपिएट्स में आपका आ जाता है नोस्कापिन आता है एक नंबर में, नोस्कापिन और डेक्स्ट्रोमेथॉर्फोन। ठीक है, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फोन। और क्या देंगे इसमें, एंटीहिस्टामिन भी देंगे। एंटीहिस्टामिन में हम देंगे, इसमें क्या क्या देंगे, प्रोमेथाजिन देंगे, ठीक है, और देंगे क्लोरफेनिरामिन। क्या देंगे, क्लोरफेनिरामिन। और एक और देंगे इसमें डाइफेनहाइड्रामाइन। डाइफेनहाइड्रामाइन, ये सब जो ड्रग देंगे हम, क्या देंगे, किसके लिए देंगे, जो गीला खांसी होगा उसके लिए ये सब ड्रग देंगे, एंटीटॉसिव। ठीक है, भले जो सूखा खांसी होगा ना, जो सूखा खांसी होगा उसके लिए ये सब एंटीटॉसिव ड्रग किसके लिए देंगे, सूखा खांसी के लिए, नॉन प्रोडक्टिव कफ के लिए। ओके, और जो प्रोडक्टिव कफ होता है उसके लिए क्या देते हैं, देखिए जो प्रोडक्टिव कफ होता है ना, उसके लिए एक्सपेक्टोरेंट्स देते हैं। ठीक है, एक्सपेक्टोरेंट्स। एक्सपेक्टोरेंट्स देते हैं। एक्सपेक्टोरेंट्स जो होता है ना, क्या करता है, जो भी कफ होता है उसको एक्सप्रेस करके निकालता है बाहर। ठीक है, इसमें हम देते हैं एक सिक्रेशन इनहेंस के लिए, जो सिक्रेशन को बढ़ाता है
ठीक है। और एक सिक्रेशन को एक बढ़ाता है और एक क्या कराता है, म्यूकोलाइटिक कराता है। जो म्यूकस बना होता है, जो भी ब्रोंकस जो होता है ना, जो रेस्पिरेटरी पैसेज होता है, जो उसमें म्यूकस बना होता है, उसको म्यूकस को तोड़कर क्या करता है, कॉफ को बाहर निकालता है। जितना कॉफ देखते होइएगा लोग, अगर आप कॉफ सिरप पीते होइएगा तो बहुत ज्यादा कॉफ पहले बहुत ज्यादा खांसी कराता है और क्या कराता है, कॉफ को निकालता है। ठीक है, तो म्यूकोलाइटिक देंगे और सिक्रेशन को इनहेंस करने के लिए देंगे। तो इसमें क्या देंगे हम, सिक्रेशन इनहेंसर, सिक्रेशन को इनहेंस करने के लिए देंगे। और क्या देंगे इसमें, इसमें देंगे म्यूकोलाइटिक, जो म्यूकस होता है उसको तोड़कर निकालने के लिए म्यूकोलाइटिक्स देंगे। और क्या देंगे, सिक्रेशन इनहेंस देंगे। जो सिक्रेशन इनहेंस तो हम बता दिए, जो भी मतलब होता है कॉफ, उसको सिक्रेशन को बढ़ाता है। ओके, और क्या कराता है, सॉरी क्या हुआ, उसके बाद जो इसमें सिक्रेशन इनहेंस में आता है पोटेशियम आयोडाइड, और आता है पोटेशियम साइट्रेट, और आता है आपका गुआफेनेंसिन। ठीक है, गुआफेनेंसिन, ठीक है। ये सब क्या करेगा, सिक्रेशन को इनहेंस करेगा, सिक्रेशन को बढ़ा देगा। ठीक है, और सिक्रेशन कराएगा। म्यूकोलाइटिक्स में हम देते हैं आपका ब्रोमहेक्सिन। ठीक है, क्या देंगे, ब्रोमहेक्सिन देंगे, ब्रोमहेक्सिन देंगे। और देंगे इसमें एम्ब्रोक्सोल देंगे, ठीक है। और तीसरा दवा जो है आपका स्टाइलसिस्टीन देंगे, स्टाइलसिस्टीन। और चौथा जो ड्रग है आपका कार्बासिस्टीन देंगे। क्या देंगे, कार्बासिस्टीन। ये रहा आपका पूरा किसका, कॉफ का ड्रग। ठीक है, पूरा खांसी का ड्रग हो गया। तो आप इसको स्क्रीनशॉट करके रख सकते हैं, याद कर सकते हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट करने के लिए आपको हम देते हैं, सबसे फर्स्ट पेज क्या पढ़ाए थे, सबसे फर्स्ट पेज आपको पढ़ाए थे कॉफ। इसका आप स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। उसके बाद हम पढ़ाए थे आपको कॉफ का टाइप, तो इसका भी ले सकते हैं स्क्रीनशॉट। और आपको एंटीटसिव पढ़ाए थे, जो आप सूखा खांसी होता है, ठीक है, ड्राई कॉफ होता है एंटीटसिव। नॉन प्रोडक्टिव कॉफ होता है, ड्राई कॉफ होता है, जो सूखा खांसी होता है। इसमें कौन कौन सा मेडिसिन देंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जो आपका आता है एक्सपेक्टोरेंट्स, जो कॉफ सिरप, कॉफ वाला खांसी होता है, उसमें दे सकते हैं। जिसमें आपके खांसी में कॉफ निकल रहा हो, उसमें ही दे सकते हैं। ठीक है, थैंक यू, जय हिंद।